फिर से एक नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों के बीच हाजिर हूँ। तो दोस्तों मैं बता दूँ, आज ये एक मिक्सर यानी बजाज मिक्सर ग्राइंडर का ये फील्ड कॉइल है दोस्तों। ये आप देख रहे हैं, इसका यहाँ पे फिटिंग वाला सामान है। देखिए बजाज, जो कि कॉइल इसका जल चुका है, इसको रिवाइंडिंग करना है दोस्तों। तो ये देखिए, मैं पहले कॉइल को काटूंगा। तो ये देखिए दोस्तों, कॉइल कटिंग हो रहा है। वीडियो में बने रहिए आप लोग। तो ये देखिए भाई लोग, तो ये देखिए भाई लोग, अभी मिक्सर का फील्ड कॉइल वाइंडिंग होने जा रहा है। ये है आसानी तरीका, न गुटका का फरमा में लगाना है, न मशीन में लपेटना है, सिर्फ हाथ से वाइंडिंग करना है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें दोस्तों। इसी तरह नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए दोस्तों। मैं करूँगा ना, देखा तो करूँगा ना। लाइन जोड़ो।
हटा, रुक जाना। दे दिया यार जरा